नमस्कार, मेडिकेयर में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर रीटा जी। डॉक्टर रीटा जी, आपका स्वागत है हमारे मेडिकेयर एपिसोड में। आप हमेशा हमारे साथ जुड़ती हैं और हमें ऐसी जानकारी देती हैं जो शायद ही हमें कहीं बार पता नहीं चलती है। बहुत सारी बीमारियों के बारे में, उनसे कैसे परहेज करना है। तो आज हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं? Thank you for inviting me to talk and I'm always looking forward to it. Thank you. आज मैं बात करूँगी जो बच्चों को छोटी छोटी बीमारियाँ होती है, जैसे सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बुखार हल्का सा वो। तो कई बार माता पिता बहुत परेशान होते हैं, बच्चों को ज़ुकाम होता है, खांसी होती है और सारे ज़ुकाम खांसी से इतने परेशान होते हैं तो उनको ऐसे डर लगता है कि बच्चे को कुछ होगा तो नहीं, निमोनिया तो नहीं होगा। और आजकल तो सर्दी जुकाम के बाद हर एक को लगता है कोरोना तो नहीं होगा, तो कोविड तो नहीं होगा, से लगता है कि कहीं कोविड ना हो, बिल्कुल ये डर रहता है। तो उसके लिए मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगी व्हेन यू शुड बी केयरफुल। कभी आप केयरफुल बनो और कभी आप उसको थोड़ा लाइटली भी ले सकते हो। तो कोल्ड एंड कॉफ एंड फीवर आर द मोस्ट कॉमन इलनेसेस इन चिल्ड्रन and it is said that in a child below 2 years 6 to 8 attacks in a year, मतलब एक साल में 6 से 8 बार उनको सर्दी खांसी जुकाम होगा ही होगा, फिर अपने आप कम हो जाएगा। और 2 years से लेके 5 years तक 3 to 4 attacks in a year and following that I think we all know that जुकाम तो शायद एलर्जी की वजह से हम लोगों को कई बार साल में होता है। किसी को एलर्जीज भी होती हैं जिसके लिए उनको छींकें ज़्यादा आती हैं, सर्दी से सर दुखने लगता है और बहुत बच्चे होते हैं जिनकी नाक हमेशा बहती है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। सो कोल्ड एंड कॉफ का मेन कारण जो है उसमें 2-3 बहुत प्रिडोमिनेंट कारण है। एक तो एलर्जी है। ये एलर्जी जो है, जैसे कि हमको पता है कि हमारी अभी हवा जो है वो बहुत पोल्यूटेड हो गई है, हमारी ग्रीनरी कम हो गई है, हमारे हवा में ऑक्सीजन कम है, हमारे हवा में जो पेट्रोल और डीजल के मॉलिक्यूल्स प्रदूषण वो कहीं ज़्यादा है। तो ये केमिकल्स के कारण हम लोगों को आजकल एलर्जी का प्रॉब्लम बहुत फेस करना पड़ रहा है। कॉमन हो गया है आजकल सबको होना। तो और ये एलर्जी के प्रॉब्लम्स एकदम गांव में, इंटीरियर्स में, जहाँ कुदरत बहुत ज़्यादा है वहाँ बहुत कम है। तो ये हम देख रहे हैं कि दिस इज़ द प्राइस वी आर पेइंग फॉर एक्चुअली अर्बनाइजेशन, बिकॉज वी ऑल वांट टू स्टे इन सिटीज़, वी आर buying certain diseases. Okay, so I think we all need to understand first that the most common cause of cold is allergy. उसके बाद we have various infections, like we have viral infections, we have bacterial infections. अभी viral infections ज़्यादातर कभी होते हैं जब भी सीजन चेंज होता है, जैसे बारिश का मौसम आया, ठंडी का मौसम बोलते हैं। तो जब भी मौसम का ट्रांजिशन होता है ना, तो बहुत सारी हवा में वायरसेस और बॉडी अलग से ही रिएक्ट करती है और किसी को प्रॉब्लम होता है। एग्जाम्पल के तौर पे मुझे होता है क्योंकि मेरी भी बॉडी कैसे एक्सेप्ट नहीं कर पाती है जल्दी। मुझे जुकाम होगा, हल्का सा फीवर होगा, बॉडी में थोड़ी सुस्तापन आ जाता है। तो ये हम मेरे एज जितने भी लोगों को ये होगी, तो बच्चों को तो बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि वो सेंसिटिव होते हैं। तो ये प्रॉब्लम होती है। तो क्या होता है एक्चुअली, जब भी सीजन चेंज होता है ना तो हवा चेंज होती है। तो ठंडी में ना तो कोल्ड एयर या तो कोल्ड है ना, उसमें ना पूरे सारे केमिकल्स नीचे आ जाते हैं। बिकॉज वो केमिकल्स नीचे आ जाते हैं, हम उनको इनहेल करते हैं और हमारे लंग्स उसको रिस्पॉन्ड करते हैं और हमको एलर्जिक राइनाइटिस, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस वगैरह होता है, जो सर्दी या खांसी। और जो बारिश का मौसम है उसमें हवा में मॉइस्चर बहुत रहता है, पानी बहुत रहता है। वो पानी में वायरसेस, बैक्टीरिया, केमिकल सब ट्रैप हो जाते हैं और वो हम जब इनहेल करते हैं तो वी गेट मल्टीपल इन्फेक्शन, ज़्यादा बीमारियां, वायरल इन्फेक्शन, कभी वायरल निमोनिया हो जाता है, बैक्टीरियल निमोनिया हो जाता है, बैक्टीरियल सर्दी खांसी हो जाती है, कान में से पस आने लगता है, कान का इन्फेक्शन होने लगता है, साइनोसाइटिस होने लगता है, जैसे आप बता रहे थे कि हेडेक होता है। तो ये सारी बातें जो है हमको वेदर चेंज या कोल्ड एलर्जी उसकी वजह से। और तीसरा जो मेन कारण है कोल्ड कॉमन कोल्ड कॉफ का, वो जो हम अननेचुरल ठंडी चीज़ें खाते हैं तो उससे होता है। तो जैसे कि मैंने बहुत चिल्ड आइसक्रीम लिया, बहुत चिल्ड कोल्ड ड्रिंक लिया एंड आई हैड सम कलर्ड ड्रिंक, यू नो, देन आई मे गेट एन एलर्जिक कोल्ड एंड और एक बात है बिकॉज ऑफ द कोल्ड। और एक बात है जो नोटिस की हुई है कि अभी जो मौसम है ना हमारा कभी भी बदल जाता है, पलट खा जाता है। जैसे आज मॉर्निंग में चलो धूप निकली, दोपहर में बारिश हुई, रात में ठंडी हो गई। प्रेजेंट आई थिंक ऐसा ही चल रहा था थोड़े दिन में भी, है ना। एक ही दिन में हम समर
रेनी सीजन और विंटर देख लेते हैं। तो उस कारण से उसमें यू आर एब्सोल्युटली राइट कि उस कारण उस टाइम पे बीमारियां कुछ ज़्यादा हो जाती है, बिकॉज एयर क्वालिटी इज चेंजिंग एवरी 4 to 5 hours, you know. So you are 100% right that this does happen. And what small things we guys need to do to save ourselves from these infections. Okay, so just as I told you, now I'll tell you the newborn babies, for the small babies, no, generally they have this nose block. छोटे बच्चे जब पैदा होते हैं ना तो ऐसे खुरखुर नाक में से आवाज आती है। डोंट पैनिक या डोंट वरी अबाउट इट, बिकॉज उनके नेर्व्स जो है ना बहुत छोटे रहते हैं, तो जब भी उनकी हवा अंदर बाहर आती है तो साउंड होता है। इन केस कभी आपके बच्चे का नोज ब्लॉक हो जाता है तो आप सलाइन नेजल ड्रॉप्स उनको डाल सकते हो, जिससे नोज ब्लॉक क्लियर हो जाता है और बच्चे कंफर्टेबल हो जाते हैं। तो आपको ज़्यादा बच्चों को कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। और जितना हो सके 3-4 महीने के बच्चों को ओरली दवाइयाँ कम दे दो, अनलेस आपके बच्चे के नाक से बहुत गाढ़ा कफ आ रहा है, बच्चा दूध नहीं पी रहा है या बच्चे को बुखार आ रहा है, तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से संपर्क करके फिर आप उनको दवाइयाँ दे सकते हो। बट अपने मन से छोटे बच्चों को जितना हो सके दवाइयाँ ना दें। एंड फर्स्ट 6 months जनरली छोटे बच्चे बीमार नहीं होते हैं। उसके 2 कारण हैं। एक कारण ये है कि पहले 6 महीने बच्चे माँ का दूध पीते हैं, तो माँ के दूध से बच्चों को काफ़ी एंटीबॉडीज जाती है, जिसके कारण वो बार बार बीमार नहीं पड़ते हैं। दे फाइट द इन्फेक्शन। सेकेंड थिंग, पहले 6 महीने अक्सर बच्चे घर के अंदर ही रहते हैं, तो बाहर की हवा को एक्सपोज नहीं होते हैं, इसके लिए बीमार कम पड़ते हैं। आफ्टर 6 months माँ के दूध के अलावा बाहर की चीज़ें चालू हो जाती है, बच्चा घर से बाहर जाने लगता है, तो तभी उनको बीमारी होना चालू हो जाता है। इसके लिए जनरली पहले 6 महीने जुकाम खांसी ये कम होता है बच्चों में, सेकेंड 6 months में उनको ज़्यादा हो जाता है। एंड स्पेशली जस्ट एज वी सेड ड्यूरिंग रेनी सीजन एंड ड्यूरिंग winter season this problem is much more because of the air quality, because of the cold wave of air and the moisture trapped in the air. Okay, so children tend to fall sick repeatedly and get respiratory infections because their immunity is low. They cannot fight infection. Their immunological system is still being developed, and generally by 4 to 5 years the immune system develops. ये बच्चा बढ़ता रहता है ना, हाँ, तो उनका जो इम्यूनिटी है 4 to 5 years तक आ जाता है। इसके लिए अगर आप लोगों को याद हो तो पहले ज़माने में बच्चे 5 साल के बाद स्कूल जाते थे। करेक्ट, क्योंकि उनका इम्यून कम था, इसके लिए माँ बाप उनको स्कूल नहीं भेजते थे ताकि बीमार नहीं पड़े। जैसे हम प्रोग्रेस होते गए, हमारा स्कूल एज छोटा होते कम होते गए, और आज तो 17-18 महीने के बच्चों को प्ले स्कूल में बिठाते हैं। लेकिन इसका एक ये ड्रॉबैक है कि छोटे बच्चे जो हैं उनकी इम्यूनिटी कम होती है, तो वो दूसरे बच्चों से क्रॉस इन्फेक्शन जल्दी लेकर आते हैं और साल भर में 8-10 बार भी बीमार पड़ते हैं। तो of course this year what has happened is because of COVID everybody is sitting in the house, so we are not seeing cross infections. So many of my parents, पहले जो मेरे पेरेंट्स जो आते थे मैं उनको बोलती थी कि आप इनका स्कूल 6 महीने के लिए बंद कर दो, तो वो मुझे शॉक के रिएक्शन से देखते थे। आज वही पेरेंट्स मुझे बोलते हैं कि मैडम आपने सही बोला था कि घर पे बिठाओ, बच्चा बीमार नहीं होगा, हमारे बच्चे बीमार ही नहीं पड़ रहे हैं। पेरेंट्स क्या सोचते हैं ना कि हम जल्दी प्ले ग्रुप में डालेंगे, बच्चा एक्टिव होगा, स्मार्ट बनेगा, लेकिन वो बातें भी है जरूरी, लेकिन एक एज के साथ। बिल्कुल, आप उनको जल्दबाजी में आप उनको सिखाने की मत करो। अगर बच्चा होशियार है वो खुद ही सब सीख लेगा, आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। लेकिन सबसे पहले ये चीज है कि आपको उनकी केयर करनी है। सीधी बात है कि आपको उनकी केयर पहले करनी है, उसके बाद आप उसको एक्टिव बना सकते हैं। एब्सोल्युटली। और जनरली फर्स्ट 2 years as I said children get 6 episodes of infection in the whole year. जैसे कि आपने बताया। And after that it's 3 to 4 episodes in a year. Okay, and what are the danger signs? When should you meet the doctor? So you should meet the doctor when your child has high fever, when he has very thick nasal discharge, बहुत गाढ़ा नाक से सर्दी आ रहा है, बच्चे को सांस लेने में दिक्कत है, रोने में दिक्कत है, बच्चा नॉन स्टॉप रो रहा है या बच्चा बहुत ज़्यादा सो रहा है और बच्चा ब्रेथलेस है, आपको दिखाई दे रहा है कि बच्चा जोर जोर से सांसें ले रहा है, तो प्लीज़ इमीडिएटली सांस लेने में भी ना आवाज़ आती है, छाती में कफ बढ़ जाता है, तो वो उसको तकलीफ होने लगती है। ऐसे करते हैं ना, करते हैं, जो बोलते हैं हम लोग ग्रंटिंग बोलते हैं। अगर ऐसा बच्चा करता है, उतना देर तक आपको नहीं रुकना है, उससे पहले डॉक्टर के पास पहुंचना है, बिकॉज वो
ग्रंटिंग जो है ना वो थोड़ा लेट स्टेज हो जाता है, बट उसके पहले ही अगर आपके बच्चे को हाई फीवर है, थिक नेजल डिस्चार्ज है, दूध नहीं पी पा रहा है, तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें और उनको जल्दी इलाज कराएं। सही बात है। और दूसरी बात, बच्चों को जितना हो सके ठंडी चीज़ों से, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, जूसेस, कलर वाली चीज़ें, चॉकलेट्स, इनसे दूर रखिए। चॉकलेट से ना बलगम जमा होता है खाने से, सब चीज़ों से, सारी कलर वाली चीज़ों से हमको एलर्जी, कॉफ हो सकता है। सो एज फार एज पॉसिबल फर्स्ट 5 years ऑफ लाइफ प्लीज़ अवॉइड ऑल द कोल्ड आर्टिकल्स इन द चिल्ड्रन, ओके। उसके लिए कई बार माँ बाप को भी सेक्रीफाइस करना पड़ता है। अवॉइड सिट्रस फ्रूट्स, जितना हो सके। छोटे बच्चों को ना सिट्रस फ्रूट से एलर्जी होती है, तो ऑरेंज, मौसम्बी, ग्रेप्स। दूध पीते हैं तो फिर वो कभी भी खिलाना उनके लिए तो वो चीज़ों से जैसे उनको एलर्जी होती है ना, तो वो चीज़ें अवॉइड करें, तो उससे उनको बार बार कॉफ कोल्ड नहीं होगा। और जितना हो सके बच्चों को डस्ट और पोल्यूशन के एरिया में नहीं लेके जाएं, कीप देम इन द हाउस। एंड वी हैव फ्यू वैक्सीनेशंस व्हिच यू कैन गिव टू द चिल्ड्रन सो दैट दे आर नॉट सिक। सो नॉर्मल DPT, MMR, उससे बीमारियां बचती है, प्लस न्यूमोकोकल वैक्सीनेशन है जिससे बच्चों को निमोनिया, ओटोरिया, जो कान में से पानी आना है और सांस की तकलीफें, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कम होता है, प्लस इन्फ्लुएंजा वैक्सीन। अभी हम सब देख रहे हैं कि हर कोई इंतज़ार में है कि कोरोना का वैक्सीन आएगा, हम लेंगे तो हम फिर घूम फिर सकेंगे, हम मास्क छोड़ देंगे। ऐसा नहीं है, ये गलतफहमी है। बट वैक्सीन डेफिनेटली हैज़ अ बिग रोल इन प्रिवेंटिंग डिजीजेस इन लॉट ऑफ चिल्ड्रन, यू नो। तो जितना हो सके अपने बच्चों को सारे वैक्सीन टाइम टू टाइम दिलाएं, ताकि वो बीमारी से बचे और दवाइयाँ कम पिए। वैक्सीन आने के बाद बीमारी खत्म नहीं होगी, बट हमारी इम्यूनिटी, हमारी इम्यूनिटी उस बीमारी से लड़ सकेगी, तो हम बीमार नहीं होंगे। तो जो हम प्रिकॉशंस अभी लेते हैं वो हमें लाइफ टाइम लेने ही है। करेक्ट। और जितना हो सके बच्चों को एंटीबायोटिक्स बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं यूज़ करें। अगर आपका बच्चा बीमार है, ज़्यादा सर्दी खांसी की दवाई 1-2 दिन दे सकते हैं, उससे नहीं ठीक लगा तो आप प्लीज़ अपने डॉक्टर के पास जाइए। लेट द डॉक्टर चेक योर चाइल्ड एंड देन इफ नेसेसरी ही विल प्रिस्क्राइब द एंटीबायोटिक्स। सो प्लीज़ रिमेंबर दैट यू हैव टू कीप द चिल्ड्रन हेल्दी, क्लीन, अवे फ्रॉम ऑल कोल्ड आर्टिकल्स। और छोटी बातें जैसे कि घर का क्लीनलीनेस एटमॉस्फेयर है, उसको घर को क्लीन रखना है। जितना हो सके अपने आसपास में थोड़े पेड़ पौधे, तो ग्रीनरी थोड़ी बढ़ा दीजिए। और कारपेट्स वगैरह घर के वो क्लीन रखने, उनके फाइबर्स नहीं, डस्ट। हाँ, अगर पेट्स हैं आपके पास तो पेट्स को क्लीनिंग या हेयर जो रफ रहता है वो पूरा क्लीन करना है। और अगर हमारे दीवार में जैसे बारिश के टाइम पे मॉस होता है, जो फंगस जम जाता है, उसको रिपीटेडली क्लीन करना है। अपने रूम्स को वार्म रखना है। और पाउडर, परफ्यूम ये बच्चों के सामने नहीं छिड़कना है, क्योंकि इनसे बच्चों को एलर्जी, वो केमिकल है तो वो जा सकता है कभी मुंह में, कभी कैसे, तो वो भी खराब है। तो ये कुछ सावधानियां अगर आप बरतोगे तो आपके बच्चे कम बीमार पड़ेंगे, आपके बच्चों के पेट में दवाइयाँ कम जाएगी, वो हेल्दी लाइफ जी पाएंगे। और हेल्दी लाइफ जीने के लिए इन सब चीज़ों को फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों को ज़्यादा ही ये चीज़ें अफेक्ट करती हैं। बच्चों को, बड़ों को, हर एक इंसान को ये चीज़ें अफेक्ट करती है। नॉर्मल सर्दी हमें उनसे भी बचना है कि वो भी ना हो। आइसक्रीम जैसे आपने बोला, और जैसे जूसेस भी कोई पीते तो ज़्यादा ठंडे जूसेस पीते हैं, तो आप प्लीज़ वो अवॉइड करो। अगर आप कोई अच्छी चीज़ ले रहे हो तो उसके अंदर ऐसी चीज़ ऐड ना करो कि आपको वो नुकसान करे, उसके फ़ायदे ना मिल के आपको नुकसान मिलेंगे। तो ये है, थोड़ी छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको आपको थोड़ा सा परहेज रखना है, अपने आप को हेल्दी रखना है, अपने बच्चों को हेल्दी रखना है। तो डॉक्टर, फिर से एक बार थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी है हम सब के लिए कि हमें कैसे इन बीमारियों से बचना है। तो थैंक यू सो मच। तो ये आज का जो मेडिकल है ये ज़ुकाम और इन सब चीज़ों के ऊपर था, क्योंकि आपको ये ज़ुकाम बहुत ही आम सा लगता है, लेकिन जब ये होता है तो आपको बुखार भी दे जाता है, सर में दर्द भी दे जाता है, हर एक बीमारी भी। तो इसको नहीं बढ़ाने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों का परहेज करना है। आपको आपका और ख़ुद का, हर एक आपके आसपास जो रहने वाले लोग होते हैं उनका ध्यान रखना है। जैसे कि अभी कोविड सिचुएशन है, तो सर्दी सुन के ही लोगों को डर सा लगता है कि अरे सर्दी हो गई तो कहीं कोविड तो नहीं है। तो अब बस ध्यान रखिए अपना और अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करिए। तो ये था हमारा आज का मेडिकल का एपिसोड। फिर मिलेंगे नए एपिसोड में न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।